हमें ये हिचकी क्यों आती है, उसका रीज़न क्या है? हमें एक बार शुरू होती है तो बंद क्यों नहीं होती है? अब कुछ कहेंगे कि हमें तब आती है जब हमें कोई याद कर रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है। उसके साइंटिफिक रीज़न जान लो। देखो, हम जब भी साँस लेते हैं तो हमारे लंग और डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड करता है, और कभी-कभी किसी कारण से झटका लेता है, वोकल कॉर्ड कुछ समय बंद हो जाती है। जब डायफ्राम झटका लेता है, उससे वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है, तो उस समय साउंड आता है। अब झटका लेने का कारण और कुछ नहीं, फास्ट रीडिंग और ओवर ईटिंग है। ये कारण ड्रिंक पीने से भी होता है। इसलिए हमेशा आराम से खाना चाहिए और उसे रोकने के लिए धीरे-धीरे पानी पियो। और फिर जान लो कि